الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگوں عزیز دوستوں اور ساتھیوں یہ ذی قعدہ کا مہینہ چل رہا ہے اس کے بعد جو مہینہ ہے وہ ذی الحجہ کا اللہ نے ہمارے لیے دو عیدیں رکھی ہیں ایک عید الفطر ہے جو رمضان کے بعد آتی ہے اور ایک عید الاضحیٰ ہے جسے بقرعید بھی کہتے ہیں ہم لوگ اور عید الاضحیٰ کے معنی قربانی کی عید کے عید الاضحیٰ نہیں ہے جیسے بعض لوگ بولتے ہیں اضحیٰ کے معنی چاشت کے وقت کے اور اضحیٰ کے معنی قربانی کے تو عید الاضحیٰ ہے قربانی کی عید اللہ تعالیٰ نے دونوں عیدیں عبادتوں کے ساتھ جوڑی ہیں رمضان کی عید کو رمضان کے روزوں کے ساتھ جوڑا ہے اور عید الاضحیٰ کو حج اور قربانی کے ساتھ جوڑا ہے اور ایک بات یہ بھی ہے کہ جیسے رمضان کی عید سے پہلے رمضان کا مہینہ ہے جو روزوں کا زمانہ ہے ایسے ہی عید الاضحیٰ بقرعید سے پہلے کے بھی جو نو دن ہیں یہ بھی روزوں کے دن ہیں البتہ رمضان کے روزے فرض ہیں اور یہ روزے نفل ہیں مگر ان دنوں میں بھی روزوں کی فضیلت ہے اور سب سے آخری جو دن ہے 9 تاریخ عرفہ کا دن اس دن کا روزہ اس کی الگ سے فضیلت ہے صيام يوم عرفة احتسب على الله يكفر السنة الماضية والباقية عرفہ کے دن کے روزے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اللہ سے امید ہے کہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنیں گے تو عرفہ کے دن 9 تاریخ کو بھی روزہ ہے اس سے پہلے بھی 1 ذی الحجہ سے آدمی جتنے روزے رکھ سکے اجر و ثواب اور فضیلت کا کام ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ ان دنوں میں اللہ کے نزدیک عمل صالح بہت محبوب ہے ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من هذه الایام یعنی ایام العشر ان 10 دنوں میں اللہ کے نزدیک عمل صالح بہت محبوب ہے تو اس طرح سے بقرعید سے پہلے کے بھی جو ذی الحجہ کے 9 دن ہیں یہ دن بھی بہت فضیلت کے ہیں سورہ والفجر میں 10 راتوں کی قسم کھائی گئی ہے تو وہ ذی الحجہ کی 10 راتیں ہیں مراد مفسرین کا یہی کہنا ہے والفجر ولیال عشر قسم ہے صبح کی اور 10 راتوں کی یہ 10 راتیں کون سی ہے ذی الحجہ کی 10 راتیں یعنی جس میں عید کی رات تک کی 10 راتیں شامل ہو جائیں گی یکم ذی الحجہ سے لے کر کے 10 تاریخ سے پہلے تک کی پوری راتیں اسی میں وہ راتیں بھی آتی ہیں جو حاجی مناسک کے درمیان میں گزار دیں حاجی جو ہے وہ عرفات میں وقت گزارتے ہیں مزدلفہ میں وقت گزارتے ہیں تو عرفات سے نکلنے کے بعد مزدلفہ آتے ہیں اور وہاں رات گزارتے ہیں تو وہ راتیں حج کے دنوں میں بھی کی بھی راتیں ہیں وہ تو بہرحال وہ ایام بھی فضیلت کے ہیں
और अल्लाह ताला ने इबादतों से जोड़कर हमारी ईदें रखी हैं, और गोया ये बताया है कि मुसलमान की जो खुशी और ईद होती है वो अल्लाह की इबादत और उसकी याद के साथ जुड़ी हुई होती है। इस वजह से कभी कभी ये बात अर्ज़ की जाती है कि अल्लाह ने हमको ईद के जैसे तरीक़े दिए हैं, वैसे तरीक़े और लोगों के पास नहीं हैं। एक मरतबा एक मजलिस में जा रहे थे हम, तो रास्ते में हमारे बिरादरान वतन का त्यौहार चल रहा था, तो लोग नाच रहे थे, बजा रहे थे, रंग फेंक रहे थे और तरह तरह की हरकतें कर रहे थे। तो हमने उस मजलिस में ये अर्ज़ किया कि देखो भाई, अल्लाह ने हमको ऐसी कोई ईद नहीं दी। अल्लाह ने एक हफ्तेवारी त्यौहार दिया, वो जुमा है, तो जुमा के दिन भी जुमा की नमाज़ मुकर्रर फरमा दी, जुमा के ख़ास आमाल मुकर्रर फरमा दिए और इबादत मुकर्रर फरमा दी। दो ईदें दी तो उन दोनों ईदों में भी नमाज ईद रख दी। हम लोगों से कहा जाता कि ईद के दिन क्या करेंगे, तो शायद हम लोग अल्लाह मियाँ से कहते कि अल्लाह मियाँ दो तीन नमाज़ों की छुट्टी दे दीजिए, आज ईद का दिन है। तो अल्लाह ताला ने हमारे हवाले नहीं किया, अल्लाह ताला ने फरमाया अच्छा आज ईद का दिन है, रोज़ाना पाँच पढ़ते हो आज छः पढ़ो, रोज़ाना पाँच पढ़ते हो आज छः पढ़ो, ईद की नमाज भी पढ़ो। इसलिए मुसलमान को अपनी ज़िंदगी में भी गफलत वाले तौर तरीक़े नहीं अख्तियार करना चाहिए। जैसा मुसलमानों के मुआशरे में शादियों में होने लगा है, सालगिरह के नाम से बिल्कुल बकवास किस्म की चीज़ें हमारे मुआशरे में चल पड़ी हैं और बढ़ रही हैं, जिसका हमारे दीन से कोई ताल्लुक नहीं। बिल्कुल गैरों से आई है ये चीज़। आज से 50 साल पहले कोई तसव्वुर ही नहीं था मुसलमानों के मुआशरे में, ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनाई, ना सहाबा ने मनाई, ना ताबईन तबे ताबईन ने, ना बुजुर्गान दीन ने, कहाँ था, तस्किरा ही नहीं था। सीधा सीधा अंग्रेज़ों से आया है अमल, केक काटने का, मोमबत्तियाँ बुझाने का। फिर अब मुसलमानों के मोहल्लों में देखो तो मालूम हो रहा है कि भाई ये हरकतें हो रही हैं। अफसोस है, बहुत अफसोस की बात। और मुसलमान नौजवान भी इसी किस्म की हरकतों में पड़े हुए हैं, नया साल के नाम से, सालगिरह के नाम से। एक बार आंध्रा के एक मकाम पे हम पहुंचे तो जगह जगह फोटो लगे हुए थे बड़े बड़े। मैंने पूछा क्या है भाई, तो बताया कि ये MLA है यहाँ का, उसकी सालगिरह है। मैंने कहा बर्थडे ऐसा मना रहा है गोया डेथ डे आने वाला नहीं है इसका, डेथ डे भी तो आने वाला है ना, मगर बर्थडे ऐसा मना रहा है गोया मौत का दिन ही आने वाला नहीं है इसका। तो ये मुसलमान के शाया निशान नहीं है। शादियों में भी फजूल हरकतें बढ़ रही हैं, बिलखसूस जिनको अल्लाह ताला माल दे रहे हैं। इसीलिए अल्लाह ताला जालिम मुसल्लत फरमा रहे हैं हमारे। बकरों के भी ताजिर हों या बड़े के ताजिर हों, कुर्बानी करने वालों पे शुमाली हिंद में भी बहुत कुछ रोक लग गई और कारोबार मुतासिर हो गए बहुत। मगर जब कारोबार खूब उरूज पे था तो कुछ लोग कार खैर करने वाले भी थे, लेकिन बहुत से ऐसे थे कि शादी में हेलीकॉप्टर इस्तेमाल कर रहे हैं, दूल्हा दुल्हन हेलीकॉप्टर से बुला रहे हैं। आज अल्लाह ने एक जालिम मुसल्लत कर दिया, जिसने कारोबार तुम्हारे हाथ से छीन लिया वो कर रहे हैं कारोबार, तुमको नहीं करने दे रहे हैं बस। मेरे शेख हज़रत हकीम कलीमुल्लाह साहब दामत बरकातहू के पास एक बार आए मकामी कुछ कुरैशी ताजिर, दुआ कीजिए हालात ऐसे हैं, बहुत परेशान कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ ज़्यादा है UP में।
तो जो आए थे उनके हाथों में सोने की अंगूठियाँ, गले में सोने की चैन। हजरत ने फरमाया, अल्लाह की नाफरमानियाँ कर रहे हो, इसी का वबाल है ये। अल्लाह ने पैसा दिया तो हुजूर के अहकाम का कोई ख्याल नहीं है। मर्द के लिए सोना हराम है, उसकी कोई परवाह ही नहीं है तुमको। पैसा अल्लाह ने दिया तो गैरों की तरह सोने की अंगूठियाँ पहन रहे हो, सोने की चैन डाल रहे हो, अल्लाह की नाफरमानियाँ कर रहे हो। चाहते हो दुआ हो जाए कि भाई कारोबार अच्छा चले। तो मुसलमान ऐसी हरकतें कर रहा है, अफसोस की बात है। आज भी इस मुल्क में मुसलमान फिर अपना मकाम हासिल कर सकता है, मगर मुसलमान अपनी चाल अगर नहीं बदलेगा तो कुछ फिर अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए। उम्मीदें नहीं है, डर है बहुत ज़्यादा, डर है बहुत ज़्यादा। और अल्लाह ताला दूसरों को खड़ा करेगा, दूसरों को अल्लाह खड़ा करेगा, अल्लाह का दीन बाकी रहेगा। बहरहाल बात दूसरी तरफ चली जा रही है। मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ने ये दोनों ईदें इबादतों के साथ मुकरर फरमाएं। ईदुल अज़हा बकरईद दो इबादतों के साथ जुड़ी हुई, हज और कुर्बानी। हज और कुर्बानी के इन दो अज़ीम आमाल का ख़ास ताल्लुक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगुज़ीदा पैगंबर हैं और अल्लाह ने उनको ये मकाम दिया है कि उनके बाद जितने नबी इस दुनिया में आए सारे के सारे उन्हीं की औलाद में आए और सब के सब उन्हीं की मिल्लत में कहलाए। हज़रत इब्राहीम के बेटे हज़रत इसहाक़ हैं और उनके बेटे हज़रत याकूब हैं, उनके बेटे हज़रत यूसुफ़ और उनके 11 भाई हैं। फिर उसके बाद जितने पैगंबर आए उन्हीं में आए जिनको बनी इसराइल कहते हैं, हज़रत ईसा तक। हज़रत इब्राहीम के दूसरे बेटे हैं हज़रत इस्माईल। हज़रत इस्माईल की औलाद में कोई नबी नहीं आए, लेकिन सबसे अखीर में हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इस्माईल की औलाद में आए। तो इस तरह से जितने पैगंबर आए सब हज़रत इब्राहीम की औलाद में, सारे पैगंबर हज़रत इसहाक़ की औलाद में और आखिरी पैगंबर हज़रत इस्माईल की औलाद। और हमको भी मिल्लत इब्राहीमी कहा गया, मिल्लत अबीकुम इब्राहीम। तो हमारा हज़रत इब्राहीम से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, यानी हम मुहम्मदी हैं और हम इब्राहीमी भी। हम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हैं और हम मिल्लत इब्राहीम में हैं, मिल्लत इब्राहीम के फ़र्जंद हैं। जितने पैगंबर हैं सब उसी की तरफ अपने को मंसूब करते हैं। तो हज़रत इब्राहीम के आमाल की यादगार है हज और कुर्बानी। हज बहुत अजीम इबादत है, अल्लाह ने जिन पर हज फ़र्ज़ किया हो उनको जल्द से जल्द हज करना चाहिए। अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को, हमारी नाकदरियों को माफ़ फरमाए। गुज़िश्ता साल से हज महदूद हो गया, गुज़िश्ता साल, इस साल, अब आइंदा पता नहीं क्या हाल होगा। अल्लाह ताला हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमाएं और हज मामूल के मुताबिक अल्लाह करे बहाल हो जल्द से जल्द। क़ुरबानी की इबादत वो भी हज़रत इब्राहीम ही की यादगार है, जब उन्होंने ख़्वाब में अपने बेटे को ज़बह करते हुए ख़ुद को देखा और 3 दिन मुसलसल देखने के बाद अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चलाई। अल्लाह ने उनकी जगह जन्नत का एक दुम्बा अल्लाह ने रखवा दिया।
वो कुर्बान हो गया, अल्लाह ने उसकी यादगार में अब मिल्लत इब्राहिम को हुक्म फरमाया कि तुम जानवर की कुर्बानी अल्लाह के हुजूर पेश किया करो ताकि उस कुर्बानी की याद हो। और हज़रत इस्माईल का फिदिया हो ये, वफदयनाहु बिज़बहिन अज़ीम। तो बहरहाल इन चीज़ों का तकाजा ये है कि हम हज़रत इब्राहिम से और उनकी ज़िंदगी से वाकिफ़ हों। चुनाचे इस बकरईद के मौके पर इसका एहतमाम करना चाहिए, और बिलखुसूस हमारे मुल्क के हालात में बहुत ज़रूरत है इसकी कि हम हज़रत इब्राहिम की सीरत का तज़किरा और चर्चा करें और अपने बच्चों को भी हज़रत इब्राहिम की सीरत से वाकिफ़ कराएं। देखिए बातिल दुनिया में जो मेहनत कर रहा है, एक मेहनत है बेदीनी और इल्हाद की जो पूरी दुनिया में है, यानी अमेरिका में ईसाई बहुत हैं मगर नाम के ईसाई हैं, उनमें से अक्सर मुल्हिद हैं यानी खुदा को ही नहीं मानते हैं। यूरोप में ऐसा ही है और दुनिया के बहुत से मुल्कों में ऐसा ही है। तो पूरी दुनिया में जो गुमराही चल रही है वो इल्हाद की, इल्हाद का मतलब खुदा का इनकार, खुदा से बेजारी, नऊज़ु बिल्लाह, ये चल रहा है। हमारे इस मुल्क में जो सूरत हाल है वो ज़रा अलग है दुनिया की सूरत हाल से, उधर खुदा का इनकार है, खुदा बेजारी है, और इधर बहुत सारे खुदाओं को मानना है, शिर्क है, बुत परस्ती है, ये इस मुल्क के अंदर है। इस मुल्क के अंदर बड़ी अक्सरियत उसी किस्म की है जो अल्लाह के साथ शिर्क में मुब्तला है। तो यहाँ हमारे इस मुल्क में ज़्यादा कोशिश इस बात की है कि शिर्क के रास्ते से गुमराही पैदा की जाए। चुनाचे हमारे स्कूलों में कोशिश हो रही है, जगह जगह पर इसकी कोशिश हो रही है। आज एक बयान भी है अखबारों में जो मौजू बना हुआ है। बात असल में ये है कि उनको यहाँ पर हमारे रहने से तकलीफ़ नहीं है, मगर वो ये चाहते हैं कि और लोग जो हमारे रंग में रंग गए हैं मुशरिकाना, मुसलमान भी नमाज पढ़ें मगर हमारे मुशरिकाना रंग में भी रंगें, ये है वो चाहते हैं। मुसलमानों के रहने से तकलीफ नहीं है मगर मुसलमान इस तरह से रहें कि हमारे रंग में रंग जाएं। और इस मुल्क की तारीख ऐसी रही है कि इस मुल्क में जितने लोग आए, बाहर से आए हों या यहाँ पर पैदा हुए हों, नए नए मज़हब, नए नए तरीक़े, वो सब उनके रंग में रंग गए, तो इसलिए उनको उनसे उतनी ज़्यादा लड़ाई नहीं है क्योंकि वो उनके रंग में रंगे हुए हैं, मुशरिकाना तौर तरीक में उनके साथ हैं। वो ये चाहते हैं कि मुसलमान भी ऐसा ही हो जाए, लेकिन मुसलमान ऐसा इसलिए नहीं हो सकता कि मुसलमान के दीन की सबसे पहली बुनियाद ही है ला इलाहा इल्लल्लाह, पहले ला की तलवार चलती है। देखिए कलमा ऐसा भी हो सकता था ना, हुवल्लाहु अहद, जैसे सूरह इखलास में हम पढ़ते हैं अल्लाह एक, अल्लाहु वाहिद, अल्लाह एक है, हुवल्लाहु अहद, वल्लाह एक है, लेकिन कलमा कैसा रखा गया, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद, पहले नफी की गई सिवाय अल्लाह के, तो अल्लाह के सिवा दीगर की नफी पहले है और अल्लाह का इकरार उसके बाद है, क्योंकि उस नफी के बगैर यह इकरार मोतबर नहीं है। तो दुनिया में बहुत से लोग मक्के वाले भी अल्लाह को भी मानते थे, बुतों को भी मानते थे, मगर हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सारे नबियों ने यही काम किया कि लोगों को आकर ये बताया
कि अल्लाह ही है जो पैदा करने वाला है, अल्लाह ही है जो माबूद है, अल्लाह ही है जो पालने वाला है, अल्लाह ही है जो रोजी देने वाला है भी नहीं है। अल्लाह मियाँ औलाद नहीं दे सके, कोई और औलाद दे देगा। अल्लाह मियाँ नौकरी नहीं दे सके, कोई और नौकरी दे देगा। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, ऐसा नहीं है। अल्लाह ही है जो रोजी देने वाला है, औलाद देने वाला है, सेहत देने वाला है। अल्लाह ही है जो माबूद बरहक, कोई माबूद बरहक नहीं है उसके सिवा। तो मुसलमान के दीन की तो बुनियादी है, तो मुसलमान कहाँ से कबूल करेगा भाई? मुसलमान नहीं कबूल कर सकता। लेकिन बहरहाल वो अपनी कोशिश कर रहे हैं, हमको अपनी कोशिश करना ज़रूरी है, वरना हम अपनी नस्लों को बचा नहीं सकेंगे, अपनी नस्लों का दीन और ईमान नहीं बचा सकेंगे। लेकिन उसके लिए क्या करें, हम कैसे हम बचा पाएंगे, कैसे मुकाबला करेंगे? उनके पास इख्तदार है, इस वक्त इख्तियार है, वो अपने इख्तदार इख्तियार का इस्तेमाल कर रहे हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से। और हम मुज़ाहमत तो उस मामले में उनकी नहीं कर सकते, टकराव नहीं कर सकते हम उनके साथ, फिर हम कैसे मुकाबला करेंगे? हमको मुकाबला करना है अपने तौर पर, अपने ईमान, अपने अकीदे, अपने कल्चर की हिफाजत का इंतज़ाम करके। इस चैलेंज का हम बस इसी तरह मुकाबला कर सकते हैं, जलसों से नहीं कर सकते, जुलूसों से नहीं कर सकते, इलेक्शनों से नहीं कर सकते, बल्कि इस पूरी जो सूरत हाल आज हमारे मुल्क में बनी हुई है, हम किसी और पार्टी की तरफ ना देखें जिसको हम समझते थे कि हमारे लिए वो गनीमत है और बेहतर है। आज जो स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है वो उन्होंने ही खड़ा किया है। आज जो ढांचा खड़ा हुआ है ये उन्होंने ही खड़ा किया है। इस वजह से हम किसी पार्टी को गाली देने से कोई फायदा नहीं है। हम समझे कि भाई ये पार्टी नहीं, वो पार्टी, उसी पार्टी ने तो सब कुछ किया इतने बरसों में, सारा स्ट्रक्चर तो उसी ने खड़ा किया है, सारी बुनियादें तो उसी ने डाली हैं। तो ये सब कुल्लम कुल्लम वकटी वाला मामला है। किसी से कोई तवक्को मत रखो, किसी इलेक्शन से, किसी जलसे से, किसी जुलूस से, किसी पार्टी से नहीं होने वाला। अपने तौर पे करना है, अपने बच्चों की तालीम, अपने कल्चर की हिफाजत बहुत अहम जिम्मेदारी है इस वक्त हमारे ऊपर, बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे सामने ये। अगर हम गफलत में पड़े रहेंगे तो बहुत नुकसान उठाएंगे। मस्जिदें रह जाएंगी अपनी जगह पे, अगर नस्लें हमारी हाथ से खुदा ना खास्ता निकल जाएंगी, नस्लें हमारे हाथ से निकल जाएंगी। बच्चों की तालीम पे तवज्जो, दीनी तालीम पे तवज्जो, मकातिब का मजबूत निज़ाम, मजबूत मदारिस का निज़ाम, अपने स्कूल, अपने कॉलेज, अपने इदारे, अपने माहौल के साथ, ये अगर नहीं करेंगे हम, बहुत नुकसान का अंदेशा है। अल्लाह हिफाजत फरमा। और इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है। और अगर इस रास्ते पे हमने संजीदगी के साथ मेहनत की, कुर्बानियों के साथ मेहनत की, तो मायूसी की कोई वजह नहीं है। लेकिन अगर हमने इससे गफलत बरती तो इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं, फिर किसी ख्वाब व ख्याल में रहने की, किसी खुशफहमी में रहने की ज़रूरत नहीं। और अल्लाह का निज़ाम है, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, तुम अगर अल्लाह के दीन की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारे दीन तुम्हारी मदद फरमाए। तुम ऐसे ही पढ़े रहोगे, इन्नल्लाह ला युगयिरु मा बिकौमिन हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम, जब तक अपने को नहीं बदलोगे अल्लाह ताला नहीं बदलेंगे महज तुम्हारे हालात। तुम अपने बस का करो, आगे अल्लाह की मदद। तुम अपने बस का नहीं करोगे अल्लाह की मदद नहीं आती। अल्लाह का निज़ाम ही नहीं है, अल्लाह का सिस्टम ही नहीं है वो। इसलिए किसी ख्वाब गफलत में ना रहना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असबाब के दर्जे में कोशिशें फरमा रहे हैं, मेहनत फरमा रहे हैं, तो आप गारे सौर में जाके छुप रहे हैं और एक
साथी के साथ रातों रात निकल के मदीना जा रहे हैं, और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़रूरत पड़ती है तो दुश्मन से मुकाबले के लिए बद्र के मैदान में पहुंचते हैं, फिर दुआएं मांगते हैं तो अल्लाह की मदद आती है। उसके बगैर ही अल्लाह की मदद आने वाली होती तो बैठे बैठे अबू जहल अबू लहब पूरे मर जाते, कोरोना आ जाता उनके ऊपर, क्या ख्याल है? नहीं आ सकता था, नहीं मर सकते थे पूरे 70 सहाबा को शहीद होने की क्या जरूरत पड़ती है उहद के मैदान में? बनी इसराइल फिरौन के जुल्म में शिकंजे में फंसे हुए हैं, हजरत मूसा आए उनको निकालने के लिए, आते ही उन्होंने कहा कि मैं इसलिए आया हूं कि बनी इसराइल को छोड़ाऊंगा। फिरौन ने पूछा क्यों आए, क्या बात है? कहा कि मैं अल्लाह का पैगंबर हूं, तुझे अल्लाह की इबादत की और बंदगी की दावत देता हूं, और ये कि बनी इसराइल को छोड़ दे मेरे साथ। अच्छा अच्छा, हमारे दरमियान पले बड़े, तुम हमारे महल में रहे, अलम नुरब्बिका फीना वलीदा वलबिथ्था फीना मिन उमरिका सिनीन वफअलता फअलतका अल्लती फअलता वअंता मिनल काफिरीन, और अब तुम ये सब बातें कर रहे हो बड़ी बड़ी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा बहरहाल मैं तो एक मिशन पे आया हूँ, मुझे ये काम करना है। हज़रत मूसा रहे, मौजज़े दिखाते रहे, समझाते रहे, निशानियाँ आती रहीं, और बनी इसराइल मरते भी रहे, जुल्म की चक्की में पिसते रहे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चलो भाई रातों रात निकलना है, तो भागे रात में निकल के, भागे फिरौन पीछे निकला लश्कर लेके। जब उसको सुबह में मालूम हुआ कि रात में बनी इसराइल सोना होना सब लेके भाग गए हैं, तो बनी इसराइल का पीछा करने फिरौन निकला। आगे गए तो सामने दरियाए कुलजुम आ गया। अब बनी इसराइल परेशान हो गए, हजरत मूसा से कहने लगे वहीं गनीमत थे, कुछ डंडे खा रहे थे, यहाँ तो मौत दिख रही है सामने, सामने भी मौत है पीछे भी मौत है, इधर कुलजुम है उधर पीछे फिरौन है। या मूसा इन्ना लमुद्रकून, मूसा पकड़ गए हम तो। हजरत मूसा ने कहा कल्ला, हरगिज ऐसा नहीं हो सकता, इन्ना मा रब्बी सयहदीन, मेरे साथ मेरा रब है वो रास्ता निकालेगा। फिर अल्लाह ने हुक्म फरमाया, हजरत मूसा ने लाठी मारी, कुलजुम का पानी दो तरफ हो गया, रात दरमियान में रास्ता बन गया। हजरत मूसा बनी इसराइल निकल गए, फिरौन डूब गया मर गया, मगर बनी इसराइल के ऊपर इतना खौफ था फिरौन का कि उसके डूबने के बाद भी बनी इसराइल को यकीन नहीं था कि फिरौन डूबा है। फिरौन डूब सकता है क्या? नहीं डूब सकता। जैसे हम बोलते हैं अमेरिका, अमेरिका की ताकत बहुत है, अमेरिका अमेरिका तो हार नहीं सकता, हारने के बाद भी यकीन नहीं आता लोगों को कि भाई हार सकता है वो। तो वो वक्त का फिरौन ऐसा था कि बनी इसराइल को यकीन ही है। फिर अल्लाह ने कहा कि पानी से के बाहर निकाल के डालो उसकी लाश, तो बाहर पर लाश डाली गई, तो जब बनी इसराइल ने देखा तब उनको यकीन आया कि फिरौन मरा है। तो बनी इसराइल के बस में जितना था उतना करवाने के बाद अल्लाह ने डुबोया। अल्लाह मियां चाहते तो नील में भी डुबो देते फिरौन को, लेकिन अल्लाह ने नहीं डुबाया वहां नील में। बनी इसराइल को जितना कराना था उसके बाद फिर अल्लाह की मदद आई। हजरत इब्राहिम ख्वाब में देखते हैं कि मैं इस्माइल को ज़बह कर रहा हूँ, 3 दिन देखते हैं, फिर बेटे से बोलते हैं बेटे मैं ख्वाब देख रहा हूँ ऐसा, तेरा क्या ख्याल है? या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फन्ज़ुर माज़ा तरा, तो बेटा कहता है अब्बाजान आप पैगंबर हैं और आपका ख्वाब सच्चा है, अल्लाह का जो हुक्म है पूरा कीजिए, मैं भी इंशाल्लाह सब्र करने वालों में से रहूँगा, आप मुझे पाएंगे ऐसा। तो हज़रत इब्राहिम तैयार हो गए, मगर और लेके निकले बेटे को अपने, मगर अभी नहीं आई नुसरत। जब हजरत इब्राहिम ने अपने बेटे की गर्दन पे छुरी चलाई तब अल्लाह ने दुम्बा भेजा, उससे पहले नहीं भेजा। अपने बस में जितना है उतना जब तक करोगे नहीं आगे अल्लाह की मदद नहीं आएगी। अल्लाह का निज़ाम ही नहीं है ऐसा, सिस्टम ही नहीं है अल्लाह का ऐसा।
मगर हमारा हाल ऐसा है, हाथ पे हाथ धरे मुंतजिर फरदा हो, थे तो वो आबा तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, हाथ पर हाथ धरे मुंतजिर फरदा हो। तो ऐसा हमारा हाल है। तो क्या अर्ज कर रहा था मैं कि भाई इस मुल्क में बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, और सबसे बड़ा बाबरी मस्जिद मसला नहीं है, ज़मीन के टुकड़ों की वो अहमियत नहीं है, यानी उसकी लड़ाई अपनी जगह लड़ना है, मगर काबतुल्ला में भी बरसों बुत रखे हुए रहे, बाबरी मस्जिद का मसला उतना बड़ा नहीं है, सीए का मसला उतना बड़ा नहीं है, और आप यकसां सिविल कोड आ जाए तो वो उतना बड़ा मसला नहीं है। सबसे बड़ा मसला अपने बच्चों के दीन और ईमान की हिफाजत का है, सबसे बड़ा मसला है इस मुल्क के अंदर। और हमारे बच्चों को जिस गुमराही में मुब्तला करने की कोशिश की जा रही है, उससे बचाने का तरीका ये है कि हम अपने बच्चों को हजरत इब्राहिम की सीरत से वाकिफ कराएं। जो बच्चा हजरत नूह और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से वाकिफ होगा, उनकी सीरत को पढ़ेगा, हजरत इब्राहिम हजरत नूह की ज़िंदगी जिस बच्चे के दिल में रच बस जाएगी, बैठ जाएगी, इंशाअल्लाह वो कभी शिर्क में मुब्तला नहीं होगा, वो तौहीद का दाई बनेगा, शिर्क से नफरत करने वाला बनेगा। बरसों पहले इस मुल्क में एक सीरियल चल रहा था, उस सीरियल का नाम था द बाइबल, बाइबल नाम का सीरियल चल रहा था, चलते चलते रुक गया, पूरा नहीं हुआ सीरियल। वो हजरत आदम की जिंदगी दिखाई गई उसमें, हजरत इदरीस की, हजरत शीथ की, पता नहीं किसकी किसकी दिखाई गई, हम तो जानते नहीं। बहरहाल एक मरहला आया और रुक गया, वो क्यों रुक गया, हालांकि हर पैगंबर एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाने वाले होते हैं, मगर दीगर पैगंबरों की जिंदगी उन्होंने अपने एतबार से आगे पीछे करके दिखा ली। मसलन हजरत आदम को पहले इंसान की तरह दिखाया, हजरत इदरीस को पढ़ना लिखना सिखाने वाला बताया, और किसी पैगंबर को पेशे सिखाने वाला, बड़ाई का पेशा सिखाने वाला, अच्छाइयों की तालीम करने वाला, इस तरह से पेश कर लिया। हजरत इब्राहिम को पेश करने का जब मसला आया तो हजरत इब्राहिम की ज़िंदगी से इस उनसुर को जुदा किए बगैर हजरत इब्राहिम की ज़िंदगी को दिखाना मुमकिन नज़र नहीं आया उनको। कौन सा उनसुर? वो बुत परस्ती के सबसे बड़े मुखालिफ थे, वो बुत शिकन थे, वो ऐसे घर में पैदा हुए थे जहाँ बुत बनाए जाते थे, बेचे जाते थे, पूजे जाते थे, मगर उसके बावजूद वो एक ऐसा बच्चा था जिसने अपने बचपन से कभी बुत परस्ती को कबूल नहीं किया, कभी बुतों का एहतराम नहीं किया, कभी बुत परस्ती नहीं की। उस बच्चे ने बुतों के गले में रस्सी डाली, जबकि सारी दुनिया डरती, आज भी डरते हैं लोग, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मगर उस बच्चे ने रस्सी डाली और खींच के बताया कि ये कोई नफ़ा नुकसान नहीं पहुंचा सकते, वो एक अल्लाह की ज़ात है जिसके कब्ज़े में नफ़ा और नुकसान। उसने बुतों के हाथ पैर तोड़े और लोगों को बताया कि मैंने ये इसलिए किया था कि तुमको ये बताऊं कि ये कोई नफ़ा नुकसान नहीं पहुँचा सकते, ये बोल भी नहीं सकते, ये बचाव भी नहीं कर सकते। उफ़िल लकुम वलिमा ताबुदून मिन दूनिल्लाहि अफला ताकिलून, तुफ है तुम्हारी अक्ल पर, अफसोस है उन पर जिनको तुम अपना माबूद बनाए हुए हो, इतनी भी अकल नहीं है तुमको। ये उनसुर हजरत इब्राहिम की जिंदगी में ऐसा मिला हुआ है कि इस उनसुर को अलग करके हजरत इब्राहिम की जिंदगी नहीं बताई जा सकी, और इस उनसुर के साथ हजरत इब्राहिम की जिंदगी इस मुल्क में बताने की हिम्मत नहीं हुई उनकी, जुरत नहीं हुई उनको, लिहाजा उन्होंने बंद कर दिया सीरियल। मगर इससे आप समझिए कि वो बात नहीं बताना चाहते जो उनके खिलाफ है, लेकिन जो बात हमारे दीन और ईमान के खिलाफ है
वो हर चीज़ में दोहरा के तरीके तरीके से दिखाई जा रही है, सुनाई जा रही है, और हमारी नस्लें उससे मुतासिर हो रही हैं, हमारे बच्चे उससे मुतासिर हो रहे हैं। इसलिए इन हालात में हज़रत इब्राहिम की ज़िंदगी से वाकिफियत हासिल कीजिए। इन्हीं बातों में काफ़ी वक्त गुज़र गया, इसलिए मैं हज़रत इब्राहिम की सीरत का तफसीली तस्किरा आपके सामने नहीं कर सकता। आप मुताला कीजिए, मस्जिद में तफसीर की किताबें हों उसमें से निकाल के पढ़िए, अंबिया के किस्सों पर मुश्तमिल किताबें पढ़िए, बहुत सी किताबें, कससुल अंबिया है, हिदायतुल कुरान है, जिसमें पैगंबरों के किस्से कुरान से जमा किए गए हैं, उनको पढ़िए, अंबिया के किस्से पढ़िए, घर में सुनिए सुनाइए, बच्चों के हिसाब की किताबें लाइए, बच्चों को दीजिए, हाँ, और पढ़ने पढ़ाने का भी मिजाज बनाइए। ये उम्मत तरक्की के रास्ते पर लगी ही थी इस तरह से कि इल्म के रास्ते पर लगी थी, उसी रास्ते से उम्मत ने तरक्की के की मंजिलें तय की। लेकिन अफसोस के आज हम पढ़ने लिखने में पीछे हो गए। अभी सुबह भी एक जगह एक मदरसे का आगाज था, वहाँ यही बातें अर्ज की थी मैंने कि मुसलमान की तरफ जो सबसे पहला हुक्म आया है वो नमाज का नहीं आया, इल्म का आया है। नमाज से पहले हुक्म इल्म का है, नमाज भी नहीं पढ़ सकते इल्म ना हो तो, इल्म ना हो तो नमाज भी नहीं पढ़ सकते। सबसे पहला हुक्म आया इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के मुकर्रमा में हजरत अरकम के घर को तालीम का मरकज बनाया। फिर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो मस्जिद नबवी के बाहर सुफ़ा इल्म सीखने वालों का मरकज बना। मदीना जाने से पहले हजरत मुसअब बिन उमैर को मुअल्लिम बना के भेजा। बद्र में कैदी आए तो उन कैदियों से जुर्माना वसूल करने के बजाय जो लिखना पढ़ना जानते थे अपने बच्चों को लिखना पढ़ना सिखाने का काम लिया। क्या सिखाया उन्होंने? कुरान हदीस सिखाया उन्होंने। क्या सिखाया? जबान लिखना पढ़ना सिखाया, लैंग्वेज। मुशरिकीन से, कैदियों से सहाबा के बच्चे सीख रहे हैं लिखना पढ़ना। ये अहमियत थी लिखने पढ़ने की, इल्म की। फिर यही रूह थी जो आगे तरक्की करती गई, और फिर ज़माना आगे बढ़ता गया तो उस ज़माने में ईसाइयों में अगर कोई साइंस सीखता तो उस वक्त नहीं, उसके बाद के 700-800 साल तक ये सूरत हाल थी ईसाइयों में, यूरोप में, कि अगर कोई ईसाई साइंस सीखता तो उसको सूली पे लटका दिया जाता था। फिर बाद में उन्होंने अपने मजहब को अपनी ज़िंदगी से अलग किया तो दुनिया की तरक्की को उन्होंने, और फिर ये इल्म भी उन्होंने मुसलमानों से लिया, मगर फिर वो आगे बढ़ गए और मुसलमान पीछे हो गए। फिर मुसलमान इल्म के रास्ते में ऐसे आगे बढ़े कि 500-600 साल गुजरने के बाद उस वक़्त दुनिया में आज जैसे अमेरिका है, रूस है, फ्रांस है, यूरोप है, बरतानिया है, कि उनके पास मादी तरक्की है, उस ज़माने में मुसलमान मुल्कों के पास मादी तरक्की थी और बाकी दुनिया पछड़ी हुई थी। मगर फिर हमको जवाल आया और हमारे गुनाहों की, हमारे आमाल की शामत कि हम पीछे हो गए, और फिर हमारा यही सारा ज़खीरा उनके पास गया, और आज उन्होंने दुनियावी मादी उलूम में तरक्की की और हम इतने पीछे हो गए कि पूछो मत। और ख़ुद इस मुल्क के अंदर मुसलमानों की हालत ऐसी है कि गैर मुस्लिमों में वो छोटी ज़ात के लोग जिनमें से बास का नाम लेना भी इस वक्त कानूनन जुर्म है, कानून की खिलाफ वर्जी है, उसको गाली समझा जाता है, जिनके पास पढ़ाई का कोई परसेंटेज नहीं था आज वो भी मुसलमानों से आगे हैं और मुसलमान उनसे भी पीछे, वो भी आगे हैं और मुसलमान उनसे भी पीछे हैं। मैं नाम नहीं ले रहा हूं मगर आप समझते हैं, जिनकी बस्तियां गांव में अलग होती थी,
जो सामने चप्पल पहन के बात नहीं कर सकते थे, जिनमें कोई एक पढ़ा लिखा नहीं हुआ करता था। हमारे बचपन में हमने लंबाड़ा कबीले के लोगों को देखा, उनकी औरतें नुमाया नजर आती थी। आज उन्होंने लिबास छोड़ दिया, आज उनके लोग पढ़ लिख के ऑफिसों में पहुंच गए, सरकारी डिपार्टमेंट्स में पहुंच गए। अब तो आपको पता भी नहीं चलता कि ये उस कबायली फिरके से ताल्लुक रखते हैं। महबूब नगर का उसी बिरादरी से ताल्लुक रखने वाला एक शख्स मगरबी बंगाल का चीफ सेक्रेटरी बना हुआ है, चीफ सेक्रेटरी बना हुआ है, और हम उनसे भी बहुत पीछे हैं, बहुत पीछे हैं। दीन के इल्म में भी पीछे हैं, दुनिया के उलूम में भी पीछे हैं, हम बिल्कुल बहुत नीचे की सतह पे जा रहे हैं। मगर इसमें कसूर सिर्फ दूसरों को ना देना, दुश्मन से तवक्कोआत मत रखना, अपनी गलतियों का मुहासबा करना। अभी एक आध जुमा पहले मैंने अकले हलाल और जहेज और शादी की दावतों पे बात की, उसमें मैंने जो एक बात की है बस वो सुना रहा हूँ आपको कि हमारे अतराफ में हजारों लोग ऐसे हैं जो सिर्फ अपनी बच्चियों की शादियों की वजह से अपने जाती घर से महरूम हो गए हैं। है या झूठ बोल रहा हूं, सच बोल रहा हूं या हकीकत है? बोलो मेरे दोस्तों, सोचो अपने दिल में। बातें सख्त मालूम होती हैं, तलख मालूम होती हैं, मगर हकीकतें उससे ज्यादा तलख हैं। क्या यह हकीकत नहीं है कि हमारे अतराफ में ऐसे हजारों लोग हैं कि जो अपने जाती घर को बेचने पे सिर्फ अपनी बच्चियों की शादी की वजह से मजबूर हुए, अपनी बहनों की शादी की वजह से मजबूर हुए? अगर उनको अपनी बेटियों और बहनों की शादियों में वो खर्चे करना ना पड़ते तो आज कम से कम सर छुपाने को एक जाती मकान होता उनके पास, और फिर भी तुम हकीकतों से मुंह मोड़ते हो, तो दूसरा ही कसूरवार है क्या? हम कसूरवार नहीं है, हम जिम्मेदार नहीं है। अभी एक सर्वे रिपोर्ट आई, हैदराबाद में कितने मुसलमानों के पास जाती घर है, तो वो आदाद और शुमार मुझे याद नहीं रहे, मगर उसमें भी हमारा तनासुब बहुत पीछे है। जाती मकान रखने वाले मुसलमान कम हैं दूसरों के मुकाबले में, और तनासुब घट गया है, किराएदार बनने पे मजबूर हैं, जाती रखने वाले कम हैं। तो हम दूसरों की भीख के मुंतजिर क्यों हैं? अल्लाह ने जितना दिया है तुम उसको इस्तेमाल करो, इसराफ फजूल खर्ची बंद करो, एक दूसरे का माल नाहक तरीकों से मत खाओ, और अल्लाह ने जितना दिया उसको सही इस्तेमाल करो, आगे अल्लाह की मदद होगी तुम्हारे साथ। तो बहरहाल मेरे दोस्तों, अपने बच्चों की तालीम पे तवज्जो दें। इन बस्तियों में भी बहुत काम की ज़रूरत है, फिक्रें हो रही हैं, मगर लोगों का भी मिजाज बनाने की, शऊर पैदा करने की ज़रूरत है। तो इस मुल्क में ख़ास तौर पर हमारा सामने ये बड़ा चैलेंज है, हम अपने बच्चों की तालीम की फ़िक्र करें, उनके ईमान की फ़िक्र करें, अपनी तहजीब अपने कल्चर की हिफाजत की फ़िक्र करें, और ये जंग हमें खुद लड़नी है, इस चैलेंज का मुकाबला हमें खुद करना है, इसके लिए कुर्बानियां हमें खुद देनी हैं, अपने इदारों के क़ियाम के लिए जो कुछ कुर्बानी देना पड़े हमें खुद करना है। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हम सबको दीन की सही समझ नसीब फरमाए। अल्लाह ताला इस उम्मत की, ख़ास तौर पर इस मुल्क में अल्लाह ताला पूरी पूरी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए और हमें सीधी राह पर लगाए। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے اللہ اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہماری اور ہر مومن کی مغفرت فرما دیجئے اے اللہ ہماری اور ہر مومن کی تمام جائز حاجات و مقاصد کو پورا فرمائیے
सुन्नत की मोहब्बत, सुन्नत का इश्क हमारे और हर मोमिन के दिल में पैदा फरमाइए। मसाजिद की, मदारिस की, मराकज़ दीनिया की हिफाजत फरमाइए। तमाम दुनिया के मुसलमानों के ईमान की, जान व माल की, इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमाइए। ऐ अल्लाह हर खैर नसीब फरमाइए, हर शर से हमारी हिफाजत फरमाइए। हम सबको महज अपने फजल से, अपने करम से, अपने अपने वक्त पर हुस्न खातिमा नसीब फरमाइए। हमारी दुआओं को महज अपने फजल करम से सरवर आलम सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े व तुफ़ैल में कबूल फरमाइए। या रब्बी सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना व मौलाना मुहम्मद ما هو اهله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।